हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं लेके आई हूँ होममेड मसाज ऑयल। इसके लिए मैंने 10 से 15 लहसुन की कलियाँ ले लिया है, इसे कद्दूकस कर लिया है और 2 स्पून अजवाइन लिया है। एक पैन में सरसों का तेल धीमी आंच में गरम करने के लिए रख दिया है और लहसुन और अजवाइन को इसमें डाल दिया है। धीमी आंच में हम इसे गोल्डन ब्राउन होते तक के कुक करेंगे। ये गोल्डन ब्राउन हो रहा है, इसे धीमी आंच में ही पकाएं। जिससे लहसुन की गर्मी इस ऑयल में आ जाए। लहसुन बहुत गर्म होता है ना, तो ऑयल में आ जाए। ये रेडी है। अब गैस को बंद कर देंगे, ठंडा होने का वेट करेंगे कि ठंडा हो गया गाइस। अब हम एक कंटेनर लेंगे और छन्नी के माध्यम से हम इसे छान लेंगे। ये हो गया रेडी। इसे 10 से 15 दिन तक के स्टोर करके रख सकते हैं। विंटर में बच्चे बड़े दोनों लगा सकते हैं इस ऑयल को। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।